शेर का शिकार करने के लिए जाल की जरूरत पड़ती है, लेकिन इस गधे के लिए तो एक देसी पवाई काफी है, उसी में फंस जाएगा साला। क्या बात कर रहे हैं? मेला लगाएंगे वो लोग। ना भाई ना, इस शेर के लिए मेले की कोई जरूरत नहीं है। और साला मेला बोल तो ऐसा रहा जैसे कि गांव का सरपंच इसी का बाप है। चंदनपुर गांव में फिर मेला लगेगा। चंदनपुर गांव में मेला तो लगेगा, लेकिन उस मेले में तेरे जैसे मजदूर गद्दों पर बोली लगेगी। भाई तेरे सर पर कवा पोटी करके चला गया, वह तो तेरे से साफ हो नहीं रही है और बनेगा गुज्जर। और भाई तूने गले में काला दुपट्टा क्यों डाला? तू तो पहले से ही बहुत काला है।